हाल में उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर कैप्टन तुषार महाजन रखा गया है। बता दें, भारतीय सेना अधिकारी कैप्टन तुषार महाजन ने 2016 में आतंकी हमले के दौरान पुलवामा में आतंकवादियों के साथ मुठभेड़ में शहीद हो गए थे। इन्हें आतंकवाद विरोधी अभियान में अपने जीवन का बलिदान देने के लिए शौर्य चक्र से सम्मानित किया है। याद रहे, उधमपुर केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर का एक शहर और नगर पालिका परिषद है। इसका नाम राजा उधम सिंह के नाम पर रखा गया है। यह जिला भारतीय सेना के उत्तरी कमान मुख्यालय के रूप में भी कार्य करता है।